तो फ्रेंड कितना खतरनाक आ रहा है। ऐसा लगता है कि इंजन टूट के नीचे गिर जाएगा फ्रेंड। ये हमारी साउंड राइट साइड से आ रही है। फाइनली फ्रेंड देख सकते हैं हमने इसका अल्टरनेटर जो बेरिंग आता है वो रिप्लेस कर दिया है। तो देख सकते हैं ये उसका जूना बेरिंग है। तो देख सकते हैं पूरी तरह से इसका हालत पूरी तरह से एकदम डैमेज हो चुका है। इसके अंदर के जितने बॉल बेरिंग आते हैं सारे टूट चुके हैं। ये एक पीस में आता है, ये 2 पीस में भी हो चुका है। इसके देख सकते हैं फ्रेंड हमने गाड़ी स्टार्ट कर दिया है। तो इसका साउंड सुनते थे फ्रेंड, इसमें अब किसी प्रकार का कोई साउंड नहीं आ रहा है।